गाइस, वेलकम टू माय चैनल। मेरा नाम है पिंकी आर्या और आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ एक और नया रिव्यू वीडियो। तो आज जो वीडियो करने वाली हूँ रिव्यू वो है वाव का कोकोनट प्लस एवोकाडो ऑयल कंडीशनर शैम्पू। मैं इसका रिव्यू नहीं करी क्योंकि मैं एप्पल साइडर विनेगर शैम्पू यूज करती हूँ। ये वाव का प्रोडक्ट है और जो इसका प्राइस है वो है 495 रुपीज। आप प्राइस पर मत जाइए, आप कभी भी इसको अमेजोन, फ्लिपकार्ट या पेटीएम और इवन दो इनके वेबसाइट पर चेक करेंगे तो आपको 300 के अराउंड ये मिल जाएगा। 300 ml की क्वांटिटी के साथ आता है। एक बार आप इसकी पैकेजिंग देखिए, पंप पैकेजिंग के साथ आता है। पूरी तरह से जो ये पैकेजिंग है ये आपकी ट्रैवल फ्रेंडली है बिकॉज ये लॉक के साथ आता है। तो आप जब इसको यहाँ पर घुमा देंगे तो कट की आवाज आती है और ये लॉक हो जाता है, तो ये डिस्पेंस नहीं होगा और नेक्स्ट डे पर ये दब जाएगा। मैं दबाऊंगी नहीं बिकॉज प्रोडक्ट निकल जाएगा बाहर। वाव अपने आप में एक बिल्कुल नेचुरल ब्रांड है। सारे सल्फेट, पैराबिन, मिनरल ऑयल, ये जितने भी तरीके के केमिकल्स होते हैं इनसे ये दूर रहते हैं, अपने प्रोडक्ट के अंदर ये नहीं डालते हैं। बेसिकली अगर इस कंडीशनर की बात करूं तो इसके अंदर है इंटेंसिव कंडीशनिंग करता है आपके हेयर को। जो आपके थिन और वीक हेयर है और डैमेज हेयर है उनको ये प्रोटेक्शन भी प्रोवाइड करता है। और ये है सेफ फॉर कलर ट्रीटेड हेयर। अगर आपके बहुत ज्यादा कलर ट्रीटेड हेयर यानी आपने कलरिंग करा रखी है, ब्लीचिंग करा रखी है कुछ भी, या हाइलाइट्स ले रखे अपने हेयर के ऊपर, तो वो आप सभी को पता होगा, मेरे भी है कि वो हेयर जो है बहुत ज्यादा ड्राई हो जाते हैं। तो ड्राई हेयर के लिए भी बहुत अच्छा है कंडीशनर। आजकल सर्दियों का मौसम आ गया है और सर्दी के मौसम के अंदर बहुत ज्यादा टाइम अपने जो हेयर है वो ढके हुए रहते हैं। एक्चुअली हमारे यहाँ पे तो सर्दी आ गई है, जो हेयर है वो ढके रहते हैं तो उससे इन्फेक्शन का खतरा भी बढ़ जाता है। बहुत ज्यादा आप धूप, सनलाइट लगती नहीं है। तो जो एलोपेशिया वाले मरीज हैं, जिनको एलोपेशिया हो जाता है हेयर पे, उनके जो बीच के बाल वो निकल जाते हैं और टेस्टोस्टेरोन की हाई लेवल की वजह से हो जाता है। मेंस वाले जो मैन वाले जो हार्मोन होते हैं वो उनका लेवल बढ़ जाता है, उस वजह से एलोपेशिया हो जाता है। तो वो लोग भी इसको बहुत अच्छे से यूज कर सकते हैं। वो अगर इसके शैम्पू को पेयर करके यूज करेंगे तो उनके लिए बेटर रिजल्ट। एलोपेशिया वाले मरीजों के लिए भी बहुत ज्यादा अच्छा शैम्पू एंड कंडीशनर अगर वो पेयर में यूज करते हैं। तो कंसिस्टेंसी की बात करें तो ये पर्ल व्हाइट कलर का एक थिक कंसिस्टेंसी का जो है कंडीशनर है। आपको अपने हेयर के हाफ लेंथ पर इसको यूज करना होता है, पूरे पर ना लगाए, यानी जड़ों में कंडीशनर को यूज करना नहीं होता है। लगा लीजिए, 5 से 6 मिनट इसको छोड़ दीजिए, उसके बाद रिंस कर लीजिए आफ्टर शैम्पू, यानी शैम्पू करने के बाद कंडीशनर हम यूज करते हैं। ये आपके हेयर को बहुत ज्यादा मैनेजेबल, सॉफ्ट एंड शाइनी तो बनाता ही है, एट द सेम टाइम आपके हेयर को बहुत ज्यादा ये बाउंसी भी रखता है। तो कई बार क्या होता है, हम बहुत सारे ड्रग स्टोर कंडीशनर यूज करते हैं, उसके बाल चिपकू चिपकू हो जाते हैं, तो वो ये बेसिकली जो कंडीशनर है वो नहीं करता है। पर्सनली मुझे बहुत अच्छा लगा। वाओ एक बिल्कुल पूरी तरह से क्रूएल्टी फ्री ब्रांड कह सकते हैं, जिनके फॉर्मूलाज बहुत ही अच्छे होते हैं, बहुत ही अच्छे स्किन पर वर्क भी कर रहे होते हैं। अगर ये आपको बहुत अच्छा रिजल्ट नहीं दे रहे होते तो आपकी स्किन को या आपके हेयर को डैमेज भी नहीं कर रहे होते इनके प्रोडक्ट। काइंड इन्फॉर्मेशन कि मैंने इनसे पैसे नहीं लिए, तो ये स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, ये मैं अपने रिव्यू शेयर कर रही हूँ इसके साथ। बेसिकली बहुत ही अच्छा है। अगर आप बहुत ज्यादा पोल्यूशन वाले एरिया में रहते हैं तो भी ये कंडीशनर बहुत अच्छा है। इवन सर्दियों के लिए ये बहुत ही अच्छा, बेस्ट है, इसलिए मैं आप लोगों के साथ इसका रिव्यू शेयर करने के लिए आई हूँ। आई होप आप सभी को मेरा ये जो रिव्यू है वो पसंद आया होगा। कमेंट के थ्रू मुझे जरूर बताएं कौन किसने इस कंडीशनर को यूज किया है या कौन कौन इसको लेना चाहता है। सारे जो लिंक्स है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, ऑलवेज अवेलेबल ऑन डिस्काउंट, तो आप प्लीज लेना खरीदना ना भूलें। तब तक के लिए खुश रहिए। आपकी जितनी भी रिक्वेस्टेड वीडियो है 1 by 1 आ जाएगी, तो उदास मत होइएगा। तब तक के लिए खुश रहिए। अल्लाह हाफिज, जय हिंद, बाय।